देखो एक बात याद रखो मुफ्ती पाकिस्तान मुफ्ती रशीद अहमद साहब नवर अल्लाह कद हो आरल्हर आतेबा हो ये हजरत तक्की साहब के उस्ताद थे हम हजरत की मजलिस में छः महीने तक लगातार जाते रहे मैं मौलाना आज़म तारक साहब हजरत की मजलिस हुआ करती थी साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह और ये खवास के लिए होती थी उलामा के लिए उसमें कोई ज़्यादा हज़रत उस वक़्त हजरत का हल्का नहीं था तारक साहब होते थे मैं होता था कारी रफ़ीक खलील साहब होते थे आलमगीर मस्जिद के इमाम साहब और मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब जो आज कल हज़रत के रशीद के बड़े हैं वो होते वो तो वहीं होते थे तो उस वक़्त हजरत की मजलस हुआ करती थी तो हज़रत एक बात फरमाया करते हजरत फरमाते कि अगर कोई इंसान किसी गुनाह में मुबतला है और वो छोड़ना चाहता है कि मैं ये सोना को छोड़ दूँ। तो फरमाया दिन में कोई वक्त भी कर ले तीन मरतबा लाता अजीम पढ़ लिया करें आपकी नुसरत और मदद के बगैर मैं इस गुना से नहीं बच सकता या अल्लाह आप ही अपनी रहमत से मुझे निकालिए हजत ने फरमाया कि मैं यकीन से कहता हूं कुछ अरसर पड़ने की देर है इन अल्लाह उसे इस गुना से निकाल देंगे अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा। तो जब से हजरत से सुना है उस वक्त से अब तक नहीं नहीं तो 20-25 साल तो हो गए होंगे बल्कि इससे भी ज्यादा साल होंगे ये जब मैं बात बता रहा हूं हजरत की मजलिस में जाने की यह 88 की बात है 88 की बात है उस वक्त से अल्हम्दुलिल्लाह रोजाना फजर की नमाज के बाद तीन मरतबा लाहौल बिल्ला जरूर पढ़ते हैं पढ़ता हूं इस नीयत से कि अल्लाह कोई भी गुनाह दानिस्ता गैर दानिस्ता जो इलम में है ये जो इलम में नहीं हो रहा अहला इसकी बरकत से इससे जान छुड़वा बात समझ में आ गई